अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 1 मिनट में खांसी से छुटकारा। हाँ, आप लोग बिल्कुल सही सुने हैं मेरे प्यारे दोस्तों। कितनी भी पुरानी खांसी हो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। लगभग हर घर में खुसूसन सर्दी के मौसम में सर्दी खांसी से लोग परेशान रहते हैं। आज हम घरेलू तरीके से इसका दवा बनाने का तरीका बताएंगे इंशाअल्लाह। हर तरह की खांसी जैसे सूखी खांसी, कफ वाली खांसी, सुरसुरी वाली खांसी, लगातार खांसी, पुरानी खांसी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे बुजुर्ग सभी के लिए इसका उपयोग कारगर है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा वीडियो लंबा ना करते हुए बनाने के तरीके बताते हैं। ये दवा बनाने के लिए पहले जो चीज़ की ज़रूरत है वो है छोटी पीपल 3 से 4, 1 उंगली बराबर मुलेठी, मुलेठी खाने में मीठा है, 1 छोटी चम्मच कलौंजी और 1 टुकड़ा अदरक। सब चीज़ों को अच्छी तरह पीस ले, फिर एक दूसरे बर्तन में उसका जूस छाक ले। जितना जूस हो उसका 1 से 3 हिस्सा प्योर शहद अच्छी तरह मिक्स कर ले। 1 छोटे चम्मच सुबह में और 1 छोटी चम्मच शाम में सोने से पहले खाए। याद रखें, ये दवा खाने के बाद आधा घंटा तक पानी ना पिए। 2 से 3 साल के बच्चों के लिए 1 से 4 यानी 1 छोटे चम्मच का 4वां हिस्सा दे। ये नुस्खा हाकिम लुकमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के किताब से बता रहे हैं और ये बहुत ही असरदार है। आप लोग भी घर पर बनाकर खाए, इंशाअल्लाह चुटकी में आपकी खांसी गायब हो जाएगी। किसी भी जानकारी के लिए हमें इस नंबर पर SMS कर सकते हैं। प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि दूसरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।